नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम सिद्धार्थ परिट है। आज मैं आपको मेरे पेट्स दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हो आप, एक कोकाटेल बर्ड है, बाकी के बजीज़ है जिनको मैं लव बर्ड्स भी बोलता हूँ। तो बहुत ही प्यारे बर्ड्स है। इनके लिए मैंने आज सुबह-सुबह जो है मार्केट से स्वीट कॉर्न लाया था, तो लेके आया। तो आप देख सकते हो कितने प्यार से वो खाने के लिए आ गए। उनको बहुत पसंद है स्वीट कॉर्न। तो बहुत दिनों से इनका मैंने वीडियो भी नहीं बनाया था आपके लिए, तो ये वीडियो आपके लिए बनाया है खास। अगर आपके पास भी कोई बजीज बर्ड्स वगैरह है तो मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो ये रेड कलर का जो है नया केज भी मैंने लाया हुआ है बहुत दिनों से। अगर आपको भी ऐसे बर्ड्स या केज आपके लिए पेट्स चाहिए तो आप विजयलक्ष्मी एक्वेरियम शोलापुर को कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर उनका कांटेक्ट नंबर दिया गया है। अगर आपको फ़ोटोग्राफी की सर्विसेज चाहिए तो आप मुझे संपर्क कर सकते हैं।